ज्वाइंट है ना, ये वाला ज्वाइंट, ये वाला ज्वाइंट, ये वाला ज्वाइंट क्या हुआ इसमें हो गया, जिसकी वजह से क्या होता है कि एक लेग, एक पाँव छोटा हो जाता है, एक पाँव लेग बड़ी हो जाती है, जिसकी वजह से पेन करता है। मैं इसको दोबारा स्ट्रेच करूँगा, इसको लाइन करूँगा, होगी बराबर, होगी बराबर। आराम से आराम से